हेलो फ्रेंड, पुष्पत कंप्यूटर क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कीबोर्ड के बारे में। कीबोर्ड में कितनी की होती है और उन की का क्या यूज होता है। तो आइए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज हमारा वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है। हम देखते हैं पहले एस्केप की। तो इसका यूज हम, जैसे कि मैं फाइल पर गया वैसे ही मैं इसको प्रेस करता हूँ एस्केप की को। तो जैसे मैंने प्रेस किया वहाँ से वो हट गई। तो इसका यूज करते हैं हम कैंसिल करने के लिए। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख रहे हो F1 से लेकर F12 तक ये पूरी की फंक्शंस की है। ये क्या है? पूरी की फंक्शंस की। तो हम F1 की का यूज़ करते हैं हेल्प के लिए। जैसे कि मैं यहाँ पर आकर F1 की जैसे प्रेस करता हूँ, जैसे मैंने F1 की प्रेस किया तो हेल्प के लिए एक विंडो ओपन हो जाती है। और F2 की का यूज़ करते हैं हम रीनेम के लिए। जैसे कि कहीं पर भी बहुत सारे नेम रहते हैं, वहाँ पर एक नाम को चेंज करने के लिए रीनेम F2 की का यूज़ करते हैं। F3 की का यूज़ करते हैं हम फाइंड, जैसे किसी भी चीज़ को ढूंढने के लिए। जैसे कि इसमें गया मैं, किसी भी एक नाम को ढूंढने के लिए हम F3 की का यूज़ करते हैं। और इसके अलावा अब आते हैं हम वहाँ पर F4। तो इसमें देख लेते हैं दोस्तों F4 कहाँ पर है, आपको पता चल जाएगा। ये F4 की का यूज़ करते हैं हम। जैसे ही आप अल्ट प्लस F4 करोगे वैसे ही क्लोज हो जाएगा। जैसे ही हम यहाँ पर अल्ट प्लस 4 करते हैं वैसे ही विंडो क्लोज हो जाती है। तो हम विंडो को क्लोज करने के लिए F4 की का यूज़ करते हैं अल्ट प्लस F4। और इसके बाद में आती है F5 की। तो F5 की का यूज़ हम रिफ़्रेश करने के लिए करते हैं। जैसे कि आप यहाँ से रिफ़्रेश करते हो, हम डायरेक्ट F5 के द्वारा भी रिफ़्रेश कर सकते हैं। अब आता है F6। तो F6 में देख लेते हैं हम। यहाँ पर F6 है। F6 में क्या होता है दोस्तों, इसमें होता है URL बॉक्स पर जंप करना। जैसे ही आप F6 करोगे वैसे ही आप यहाँ पर जैसे गए और आपने F6 किया तो आप URL बॉक्स, मतलब इस बॉक्स पर जितने भी फंक्शंस रहते हैं उस पर डायरेक्टली आप चले जाओगे और यहाँ से किसी भी फंक्शंस को पर क्लिक कर सकते हो। अब इसके बाद में आता है F7। तो F7 में आप ग्रामर के लिए, जैसे आप इसमें रहे इस पर, तो आपको ग्रामर देखना है। तो आप जैसे ही F7 करते हो तो इससे रिलेटेड जो भी अक्षर सही है वह आ जाता है। जैसे कि ईयर की स्पेलिंग क्या है तो उसकी ग्रामर मिस्टेक होती है, वह आप F7 से क्लियर कर सकते हो। और अब आता है F8। तो F8 में भी देख लेते हैं हम कहाँ पर क्या है। तो दोस्तों, F8 का यूज़ होता है विंडो इंस्टॉलेशन के लिए। और F9 का यूज़ होता है सेंड के लिए। और विंडो F10 का यूज़ होता है रिफ्रेश विंडो के लिए। और F11 का यूज़ होता है, जैसे ही मैं F11 प्रेस करता हूँ तो हमारी स्क्रीन फुल हो जाती है, इसलिए F11 का यूज़ होता है। और F12 का यूज़ होता है सेव करने के लिए। जैसे कि हमारा यह है, हमको इसको सेव करना है किसी दूसरे नेम से। जैसे मैं माइक्रोसॉफ्ट पर जाता हूँ, मैंने यह विंडो ओपन किया, यहाँ पर मैंने इस विंडो को सेव करना है। तो मैं जैसे F12 प्रेस किया तो वाली सेव के लिए ओपन हो गई। तो दोस्तों, F12 का यूज़ करते हैं हम सेव करने के लिए। और इसके बाद में आता है टेप की। तो हम देख लेते हैं टेप की कहाँ पर है, तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। यहाँ पर है टेप की, ये वाली टेप की। तो इस टेप की का यूज़ करते हैं हम एक बॉक्स से दूसरे बॉक्स में जाने के लिए। जैसे कि मैं बताता हूँ आपको, मैं क्रोम पर गया। अब क्रोम पर आपको एक बॉक्स यहाँ पर दिख रहा होगा और एक बॉक्स नीचे दिख रहा होगा। तो दोस्तों, जैसे ही मैं टेप की का यूज़ करता हूँ तो जैसे मैं ऊपर लिख रहा था अभी डायरेक्ट नीचे आ गया। इसके बाद में बात करते हैं हम
देख लेते हैं इसमें शिफ्ट की। तो दोस्तों शिफ्ट की यहाँ पर है ये वाली, ठीक है। शिफ्ट की इसका यूज़ करते हैं हम सिंबल इंसर्ट करने के लिए। जैसे मैं बता रहा हूँ, माइक्रोसॉफ्ट पर गया मैं, यहाँ पर मैं जैसे मेरे को सिंबल इंसर्ट करना है, एक मिनट, ये वाली है। जैसे ही मैं शिफ्ट के साथ 1 प्रेस करता हूँ तो 1 प्रेस करता हूँ, ये वाला सिंबल आता है। 2 प्रेस करता हूँ, @ आ जाता है। 3 प्रेस करता हूँ तो ये आ जाता है हेज, और एस आ जाता है। ऐसे ही शिफ्ट के साथ किसी भी की को प्रेस करते हैं तो उससे उसके सिंबल आ जाते हैं। इसके बाद में बात आती है कंट्रोल की। कंट्रोल की क्या होती है? एक शॉर्टकट की होती है। जैसे ही आप शॉर्टकट की बनाते हो, जैसे कंट्रोल N करते हो तो नया पेज आ जाता है। जैसे कि मैंने कंट्रोल N किया तो यहाँ पर आप ये देख रहे हो, जैसे मैं कंट्रोल N करता हूँ तो यहाँ से हट जाएगा, पूरा पेज न्यू आ जाएगा। इसी प्रकार अगली की देखते हैं हम, विंडो की। तो विंडो की के द्वारा हम डायरेक्ट वहाँ पर पहुँच सकते हैं। जैसे मैं बताता हूँ आपको, वाली है हमारी विंडो की। तो विंडो की के द्वारा यह वाली, इधर देखिए आप, ये विंडो की। तो यहाँ से हम जैसे ही क्लिक करते हैं वैसे ही विंडो पर चले जाते हैं। इसके बाद में आती है अल्ट। तो आप यहाँ पर अल्ट देख पा रहे हैं। अल्ट की का यूज़ करते हैं हम शॉर्टकट की बनाने के लिए। इसके बाद में आती है ये वाली की, मैं झूम करके दिखा देता हूँ आपको, स्पेस की। तो स्पेस की से दोस्तों हम लेफ्ट की साइड डिलीट करते हैं, और जो डिलीट की रहती है ये वाली की, डिलीट की, इस डिलीट की के द्वारा हम राइट की ओर डिलीट करते हैं। तो याद रखना दोस्तों, हमेशा स्पेस की से हम लेफ्ट की ओर और डिलीट की से हम राइट की ओर डिलीट करते हैं। इसके बाद में आती है इंसर्ट की। तो इंसर्ट की देख लेते हैं हम, ये वाली इंसर्ट की यहाँ पर बनी हुई है इंसर्ट की। इसका यूज़ करते हैं हम, इंसर्ट की का यूज़ स्क्रीनशॉट लेने के लिए करते हैं मेन तो। और इसके बाद बात आती है होम की। तो होम की देख लेते हैं हम कहाँ पर है, ये वाली है। इसके पास इंसर्ट की के पास आती है होम की। होम की का यूज़ करते हैं हम पेज पर ऊपर जाने के लिए। जैसे ही मैं वर्ड पर गया, यहाँ पर मेरे को पेज के होम पर जाना है तो मैं होम की प्रेस करता हूँ तो इसके होम पर चले जाता हूँ। और इसके बाद में जैसे ये है, मैं इसको पूरा खोल, जैसे ही मैंने होम की प्रेस किया तो मैं ऊपर की साइड आ गया। और जैसे ही मैं इसके बाद में, इसके पास में ही आती है एंड की। तो मैं एंड की प्रेस करता हूँ तो नीचे की साइड आ गया। आप इधर देखिए इस साइड, ये जैसे ही मैं होम की प्रेस करता हूँ ऊपर चला जाता है, और एंड की प्रेस करता हूँ नीचे की साइड आ जाता है। तो दोस्तों आप क्लियर देख पा रहे हैं, यहाँ पर इसी के पास में होम के ऊपर होम, नीचे एंड। तो होम से ऊपर, एंड से नीचे। अब आता है पेज अप, पेज डाउन। जैसे आपके पास बहुत सारे पेज रहते हैं तो आपको ऊपर के पेज पर जाना है तो पेज अप कीजिए, और नीचे के पेज पर आना है तो पेज डाउन कीजिए। इसके बाद में आती है एस्केप, इधर की साइड एस्केप लॉक। तो इसके द्वारा आप किसी भी वर्ड को कैपिटल लिख सकते हो। जैसे कि आप माइक्रोसॉफ्ट पर टाइपिंग करते हो तो यहाँ स्मॉल लिखा रहा है, जैसे ही आप एस्केप लॉक को प्रेस करते हैं वैसे ही वर्ड कैपिटल लिखाने लग जाते हैं। तो दोस्तों इसके बाद में आती है, देख आपको बताता हूँ मैं, नम की। अब नम की आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी, यहाँ पर ये वाली, इसको बोलते हैं हम नम की। नम की का यूज़ होता है, जैसे कि ये वाले बटन हैं, जैसे ही हम नम की प्रेस करते हैं इन बटनों का यूज़ बंद हो जाता है। जैसे कि हम 7 क्लिक कर रहे हैं तो अब 7 क्लिक करते करते जैसे हम नम की प्रेस की, 7 नहीं दबेगा और वहाँ 7 नहीं आएगा। तो नम की का यूज़ हम इसके लिए करते हैं। और इसके बाद आती है
स्क्रॉल अप की। तो इसका यूज़ और देख लेते हैं हम। लॉक करने के लिए क्या आता है, जैसे ही आप एक्सेल में कहीं पर भी टाइपिंग करते हो, अगर आपको बिल्कुल लॉक करना है तो आप उसका यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको पूरा कीबोर्ड समझ में आ गया होगा। और इसके बाद में आती है स्पेस बार। इससे हम किसी भी वर्ड के बीच स्पेस दे सकते हैं, और मैंने आपको पूरा समझा ही दिया है। इसके बाद में आती है एरो। जैसे इधर उधर जाने के लिए इसका यूज़ करते हैं, ऊपर नीचे के लिए, ये ऊपर के लिए, ये नीचे के लिए, और ये लेफ़्ट राइट दोनों के लिए इनका यूज़ करते हैं। और इसके बाद में 3 पॉइंट होते हैं। जैसे ही हम कैप लॉक प्रेस करते हैं, वैसे ही जैसे कैप लॉक प्रेस किया वैसे ही बीच वाली लाइट रहती है ओपन हो जाती है, और इसके बाद में हम ये वाली लाइट चलती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको कीबोर्ड पूरा समझ में आ गया होगा। कीबोर्ड में ऐसी कौन सी की नहीं रही जो मैंने आपको नहीं समझाई, पूरा कीबोर्ड मैंने आपको समझा दिया है। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। थैंक यू।